हेलो दोस्तों, तो आज हमारे पास दो ट्रक, दो बड़े बड़े ट्रक और दो कार, दो सुपर कार। ये दोनों ट्रक को हम देखेंगे। कितना बढ़िया ट्रक। और दोस्तों बोलो, तुम में से ये ट्रक किस किस को चाहिए? जो जिसको चाहिए वो लाइक करो। कितना बढ़िया ट्रक। ये ट्रक एक गड्ढे में जाएगा। ये दोनों ट्रक एक्सीडेंट हो गया। वाओ, ओह नो। ये देखो दोस्तों, ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो, दोनों में कैसे टक्कर हो गया। ओह, दोनों गाड़ी उलट गया, दोनों गाड़ी उलट गया। ओह नो। अभी इसको कैसे उठाए? इसको उठाने के लिए जीसीबी लाना पड़ेगा। इसको उठाने के लिए जीसीबी लाना पड़ेगा, नहीं तो ये नहीं उठेगा। ये ट्रक उलट गया। ओह नो। ये देखो कैसे हो गया। देखो अब ये दोनों ट्रक अपने में लड़ाई कर रहा है क्या? ये देखो ये देखो ये दोनों अपने में लड़ रहा है। देखो तो कौन सा जीतेगा? इसमें से कौन सा ट्रक जीतेगा दोस्तों? जल्दी बताओ, इसमें से कौन सा ट्रक जीतेगा? दोनों ट्रक सेम है। ओह नो। ये देखो कैसे लड़ रहा है। दोनों लड़ रहा। ओह, ये चल गया इसके ऊपर, एक इसके ऊपर चल गया। ओह, जीसीबी को उठा दिया। हाँ, जीसीबी उठाएगा इसको। ये जीसीबी ठेल रहा है इसको। ओह नो। ये उठ गया। ये वाओ, उठ गया। उठ गया दोस्तों, फाइनली। बाय बाय, टाटा।